नमस्कार, मैं दिगंबर कश्यप, न्यूरोथेरेपिस्ट। आज हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, नी पेन, घुटना दर्द हो जाना। आज ये एक ऐसी समस्या बन गई है जो हर आयु वर्ग में ये प्रॉब्लम हो रही है। महिलाओं में भी हो रही है, पुरुषों में भी हो रही है, कम आयु वर्ग के व्यक्ति को भी हो रही है, ज्यादा आयु के व्यक्ति को भी हो रही है। अगर आपको घुटना दर्द होता है तो सबसे पहले कुछ टेस्ट करे जाते हैं, जैसे सबसे पहले एक्सरे करा जाता है, आरए फैक्टर आपका चेक करा जाता है, विटामिन डी का टेस्ट करा जाता है या यूरिक एसिड आपका चेक करा जाता है। और इसके आधार पर कहा जाता है कि आपकी बॉडी के अंदर ये डेफिशिएंसी आ गई है, या एक्सरे देखकर कहा जाता है कि आपके घुटने में गैप आ गया है, या आपका जो साइनोवियल फ्लूइड है वो कम हो गया, जिसे आम भाषा में ग्रीस के नाम से भी जानते हैं, जिसके कारण से घुटने के अंदर जो हड्डियां होती है, जो बोन्स होती है, वो आपस में रगड़ खाने लगती है और घुटने दर्द की समस्या हो जाती है। जिन लोगों की बॉडी में कैल्शियम की डेफिशिएंसी है, या वह लोग जिनकी बॉडी में विटामिन की डेफिशिएंसी है, या जो कोई लाइफस्टाइल फॉलो नहीं करते, कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते, जो मर्जी खाते हैं, जब मर्जी खाते हैं, उनको देखा जाता है कि नी पेन की समस्या हो जाती है। या वह लोग जो फास्ट फूड ज्यादा खाते हैं, मिर्च मसालों का ज्यादा सेवन करते हैं, तली भुनी चीजें ज्यादा खाते हैं, चाय कॉफी का ज्यादा सेवन करते हैं, पानी की मात्रा कम लेते हैं, उनको भी नी पेन की समस्या हो रही है, ऐसा देखा जाता है। जिनकी बॉडी में कैल्शियम की डेफिशिएंसी है, या कहें कि जिनको ऑस्टियोपोरोसिस हो गया है, या वह लोग जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, यानी कि हड्डियों के अंदर डीजेनरेशन हो रहा है। डीजेनरेशन मतलब हड्डियों में घिसाव हो रहा है, इसी को ऑस्टियोआर्थराइटिस के नाम से भी जानते हैं। उसके आधार पर कहा जाता है कि आपको नी पेन होने का ये एक बहुत बड़ा कारण है। जिन लोगों को गाउट है, या जिनकी बॉडी के अंदर यूरिक एसिड की मात्रा ज्यादा हो गई है, या वह लोग जिनका वजन ज्यादा है, वो ज्यादा देर तक खड़े रहते हैं, जिसके कारण से उनको घुटना दर्द, नी पेन की समस्या हो जाती है। तो ये बहुत सारे कारण होते हैं घुटना दर्द के। पेशेंट बताता है कि उसके घुटने में सूजन आती है, घुटना लाल जैसा हो जाता है, और पेशेंट जैसे ही पैर रखता है उसकी जान निकल जाती है, और ज्यादा दिक्कत हो जाए तो चाल भी बदल जाती है। डॉक्टर के पास जाते हैं, जब टेस्ट करा के वो देखते हैं तो कहते हैं कि आपको सर्जरी करानी पड़ेगी, क्योंकि इसका एकमात्र इलाज आपको सर्जरी ही बताया जाता है। और सर्जरी में यह जरूर कहा जाता है, ठीक कोशिश करते हैं, ठीक हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, यह बात आपको जरूर कही जाती है। दोस्तों, आज मैं आपको न्यूरोथेरेपी का बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट सिखाने वाला हूं। आप ये ट्रीटमेंट रेगुलर बेसिस पर करेंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए क्योर हो सकती है। आप सर्जरी से भी बच सकते हैं, सर्जरी में जो कष्ट होना है उससे भी बच सकते हैं, सर्जरी के ऊपर जो आपको लाखों रुपया खर्च करना है उससे भी आप बच सकते हैं, और सर्जरी कराने के बाद जो आपको बेड रेस्ट करना है, या उसके बाद जो आपको परेशानी होने वाली है, आप उस सबसे बच सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे करते हैं घुटने का ट्रीटमेंट विदाउट मेडिसिन, विदाउट साइड इफेक्ट, विदाउट सर्जरी। आइए जानते हैं। घुटना दर्द के लिए बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट, पेशेंट को इस प्रकार से लिटाना है और हमें पेशेंट के साइड में बैठना है, और ये जो हमारी नी कैप है, यानी कि ये जो पोर्शन है, यहाँ पर हमें अपने हाथों से अच्छे से रबिंग करना है, इस प्रकार से, ऐसे ही ऊपर की साइड, यानी कि चारों तरफ से अच्छे से रबिंग करना, अंगूठे उंगली को इस प्रकार से रखना, और जो नी कैप है इसको फ्री करना। न्यूरोथेरेपी में इस पॉइंट का नाम ही नी कैप फ्री है, यानी कि जो नी की कैप है इसको फ्री करना। ये अंगूठा यहाँ, ये अंगूठा यहाँ, इस प्रकार से अंगूठों से घुटने की जो ये बोन्स है इसको हमें इस प्रकार से हिलाना है, मूव कराना है चारों तरफ से अच्छे से। इसके बाद फिर हमें अपनी हथेली से जो मसल्स नीचे की ओर आ गई हैं उसको ऊपर की ओर चढ़ाने का प्रयास करना, हल्का सा जर्क देना अपनी हथेली से नीचे से ऊपर की ओर, पूरे पैर को इस प्रकार से। फिर हमें अपने पैर से, फिर इधर थाई के ऊपर वाले भाग में जगह खाली होती है जिसे ग्रोइन एरिया बोलते हैं, अपने एड़ी से प्रेशर देना और पेशेंट को पैर उठाने के लिए कहना, सीधा करो, पैर मोड़ो, सीधा करो, धीरे धीरे मोड़ो, मोड़ो, सीधा करो, मोड़ो, सीधा करो, मोड़ो, सीधा करो, मोड़ो, सीधा करो। उसके बाद हमें पैर के पिलो रखने, और ये पैर यहाँ रखना है, लेकिन इस पर प्रेशर नहीं है। फिर दूसरे पैर से नीचे से ऊपर हमें प्रेशर देते जाना, बिल्कुल पास पॉइंट्स बनाने, 5 से 6 पॉइंट हम बनाए। अभी ये पैर यहाँ रखना और दूसरे पैर को ऊपर से नीचे की ओर लाना, बिल्कुल पास पॉइंट, ये भी 5 से 6 बार कर सकते हैं। उसके बाद दोनों पैरों से बारी बारी से इस प्रकार से करते जाना।
अगर एक घुटने में दिक्कत है तो एक में ही करें, अगर दोनों में समस्या है तो दोनों में कर सकते हैं। बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट करने के साथ पहले दिन से बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों, अभी आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना नी पेन की समस्या क्यों होती है, क्या इसके होने के कारण होते हैं, कैसे लक्षण हमको नजर आते हैं, साथ में आपने महत्वपूर्ण ट्रीटमेंट भी सीखा। आप ये ट्रीटमेंट रेगुलर बेसिस पर करें तो आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए क्योर हो जाने वाली है। फिर भी कोई दिक्कत रहती है, आप हमसे संपर्क करें, हमारे क्लिनिक पर विजिट करें, कुछ दिन रेगुलर बेसिस पर आप आकर ट्रीटमेंट लें तो निश्चित ही आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए क्योर हो जाएगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। दोस्तों, आप अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन बटन तो जरूरी दबाएं, जिससे कि जो भी वीडियो हेल्प पर हम बनाएं उसका नोटिफिकेशन टाइम टाइम आपको मिलता रहे। धन्यवाद।